आज बहुत बड़ी अफसोस की बात है कि मुंबई की जो लोकल है वो मुंबई की लाइफलाइन है और पिछले 5 सालों में 2 रेल मंत्री मुंबई से आ चुके हैं। मुंबई के 6 सांसद शिवसेना और भाजपा इस सरकार के हिस्से है। उसके बावजूद आज पिछले 5 सालों में रेल यात्रियों की जो समस्या है, लोकल की जो समस्या है, पूरी तरह से उपेक्षित और नज़रअंदाज किया गया है। सरकार बुलेट ट्रेन की बात करती है मुंबई टू अहमदाबाद। हम भी चाहते हैं हमारे देश में संसाधन इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़नी चाहिए, लेकिन सबसे पहले जो बुनियादी सुविधा है लोकल की जो बात करें, लोगों को एसी मिलनी चाहिए, जो भीड़ है ट्रेन की संख्या को बढ़ानी चाहिए, इस पर हमें फोकस करना चाहिए। और मैं कह सकता हूं कि सरकार की जो प्रायोरिटीज़ है बहुत गलत प्रायोरिटीज़ है, क्योंकि वे बुलेट ट्रेन की बात कर रहे हैं जिससे कुछ लोगों को, जो अमीर लोग हैं उनको फ़ायदा मिलेगा। जो आम मुंबईकर है, जो लोकल के माध्यम से सफ़र करते हैं, उनके बारे में भी सरकार को सोचनी चाहिए।